हेलो फ्रेंड्स, ग्रेट मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आशा है सब लोग बहुत ही खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। लेकिन ये कोरोना काल में हर किसी को अपने परिवार की, अपने बच्चों की तो चिंता रहती रहती है, क्योंकि ये समय ही ऐसा है। तो यहाँ पे मैं आपके सामने आज एक कफ सिरप लेके आई हूँ, नेस्विच कंपनी का कफ कॉम। ये मतलब इतना असरदार है, मैंने इसको 2-3 बार यूज किया। मुझे हल्की मतलब खराश हो रही थी मेरे गले में, और थोड़ा सा कफ जैसा निकल रहा था मॉर्निंग मॉर्निंग में, तो मेरे को थोड़ा सा टेंशन भी हो रही थी। तो इसलिए मैंने, जब ये मेरे पास मेरा प्रोडक्ट आया तो मैंने इसको यूज किया और अपने भाई को भी दिया। उसको भी काफ़ी असर हुआ। उसकी बहुत टाइम हो गया था, उसकी खांसी नहीं जा पा रही थी, लेकिन जैसे ही उसने इसको यूज किया 3-4 दिन, और उसकी खांसी बिल्कुल गायब हो गई है। और मेरी भी, और मैंने अपनी ये मदर को भी दिया। ये काफ़ी असरदार है। मतलब इसमें इतना अच्छा जड़ी बूटियों का कॉम्बिनेशन है कि वो एकदम पे असर करता है। तो ये आप बच्चों को भी दे सकते हैं। बच्चों को भी ये आप आधा या 1 टीस्पून दे सकते हैं, 2 या 3 टाइम, और उस हॉट वाटर के साथ देना है। और जो बड़े लोग हैं वो 1 या 2 इसको टीस्पून ले सकते हैं, वो भी 2 या 3 टाइम ले सकते हैं, और उन्हें भी हॉट वाटर के साथ लेना है। तो ये बहुत ज़्यादा असरदार है। नेस्विच कंपनी का है कफ कॉम, बहुत ही ज़्यादा असरदार। आप सब भी इसको यूज करके देखिए। थैंक यू।